الحمد لله الذي لا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على المهيمن على رسوله والخاتمة لأوصيائه والشافع إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأب القاسم محمد صلوات الله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواحنا الفداء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد إرشاد رب العزة ہم نے انسان کو اس کی بہترین خلقت میں پیدا کیا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم فائنسٹ سٹرکچر میں انسان کو ہم نے خلقت دی ہے بس وہ پروردگار جو انسان کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ اس سے بہتر یہ وجود خلق نہیں ہو سکتا تھا تو اس نے اس کی خلقت کے بارے میں کیا کہا خلقکم من نفس واحدہ ہم نے انسان کو ایک نفس سے ایک نور سے خلقکم من نور واحدہ ہم نے ایک نور اور ایک نفس سے بنایا ہے وہ چیز جو انسان کو احسن تقویم پر لے جاتی ہے نفس بھی ایک ہے نور بھی ایک ہے کون ہے وہ نور اور کیا ہے وہ نفس پروردگار عالم نے جب انسان کی خلقت حضرت آدم کی خلقت کو جب بیان کیا تو اس وقت ارشاد فرمایا کہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ انسان کو جب ہم نے جسم بنا دیا تو اس کے اندر ہم نے روح پھونک دی روح ربانی جو پھونکی گئی اس کے بعد انسان کیا بنا یہ بات اپنی جگہ ہے کہ ہمارے اندر جو خاک ہے جو ہم مٹیریلسٹکلی یا فزیکلی جو نظر آتے ہیں یہ تو دنیا کے لیے ہے اور اللہ کی جانب جو ہمارے اس وجود میں سے چلا جانا ہے وہ جسم نہیں ہے وہ روح ہے جسم سامنے ہوتا ہے پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ یہ انسان باقی نہیں رہا ہمارے درمیان نہیں ہے مطلب کیا ہے نفخت فیہ من روحی جو اللہ نے کہا کہ میں نے روح پھونکی تھی وہ واپس لے لی انسان جو روح اور جسم کا مجموعہ ہے جو خدا کی ذات سے انسان کے اندر اللہ ہی تلاش کرنا چاہیے کسی کا بہت خوبصورت اللہ کی تلاش کے بارے میں ایک شعر ہے کہ میرا خام ہی یہ خیال ہے کہیں دور ہے وہ حجاب میں وہ ذات میرا خام ہی یہ خیال ہے کہیں دور ہے وہ حجاب میں وہ چھپا ہوا ہے یہیں کہیں میری ذات ہی کے حجاب میں بس وہ ذات کردگار کہیں انسان کے وجود سے دور نہیں ہے وہ اسی خلقت اسی سرشت اسی جسم اسی وجود کے اندر باقی ہے اور جب ہم چاہتے ہیں کہ اس ذات کردگار کو اس نفس واحد اس نور واحد نفخت فیہ من روحی میں تلاش کریں تو کیا ہے وہ خدا کیا ہے وہ رب کیا ہے وہ معبود کیا ہے وہ خالق کیسا ہے جس نے ہمیں احسن تقویم پر خلق کیا ہے آپ سب جانتے ہیں خدا کی صفات خدا کی ذات دو آئینہ ہے دو رخ دو جہات رکھتی ہے وہ آئینے کیسے ہیں ہم جب عقائد بھی پڑھتے ہیں تو ہم اس میں کہتے ہیں خدا کی کچھ صفات جلالیہ ہیں کچھ جمالیہ ہیں جو اللہ کی جلالی صفات ہیں وہ خدا کا ایک اور آئینہ ہے جو جمالی صفات ہیں وہ خدا کا ایک اور رخ ہے جلالی صفت کیا ہے خدا قہار ہے ہاں عذاب ہمارے اوپر کون جہنم میں ڈالے گا خدا کا قہر ہوگا اس کا عذاب ہوگا وہ وہاں پر انسان کی رسی کو پکڑے گا اور اس کے کیے ہوئے کا جواب سختی سے دے گا خدا جبار ہے ہاں وہ استکبار متکبر ہے جو وہ چاہتا ہے اس کی حکمت ہو کر رہتی ہے کوئی اسے تبدیل نہیں کر سکتا یہ اس کا جلال ہے جو ہمیں نظر میں آتا ہماری نظر میں آتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ قادر و قدیر ہے اس کی قدرت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا اس کے سامنے اس کی طاقت کے سامنے بڑے سے بڑی طاقت ہیچ ہو کر رہ جاتی ہے اور اسی لیے جب اولیاء اللہ خدا کی اس جلالی صفت کو بیان کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں یا من لا یخاف الا عدلو اے خدا جس سے کوئی ڈر نہیں کوئی خوف نہیں سوائے عدل کے اس کا عادل ہونا اس کے جلالی صفت کا حامل ہے عدل ہونا کیا ہے
अल्लाह के औलिया क्यों खुदा की अदालत से डरते हैं? इसलिए कि हम जानते हैं जो हमारा अमल है अगर उसी का बदल दे दिया तो हमारे अमाल तो बहुत कम है। खुदा के जलाल के बदले में हम उसका सामना नहीं कर सकते, जिसने अगर अपनी रहमत को किनारे पर, अपनी जमाल को साइड पर रख कर कहा फमै यअमल मिथकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा वमै यअमल मिथकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, तो हमारा मिथकाल बराबर शर हमारे खैर पर गालिब आ जाएगा। लिहाजा हम खुदा के अदल से खौफ खाते हैं कि खुदाया हमारे साथ अदालत अगर कर ली, अगर हमारे आमाल का, नेकी और शर का जवाब देना शुरू किया तो हमारे अंदर शर ज़्यादा है और जो नेकी है वह बहुत थोड़ी सी है। लिहाजा अदल इलाही को हम खुदा के जलाली सिफत में डालते हैं और कहते हैं कि इंसान उससे खौफ खाता है। और अल्लाह ने अपनी इस जलाली सिफत का मजहर इंसानों में किसको बनाया? मर्द को। जब मर्द पैदा किया तो उसके हाथ में कुदरत दी, उसको ताकत दी, उसके हाथ में इख्तियार दिया और उससे कहा अर्रिजालु कव्वामून, मर्द हैं जो लोगों के घरों या अपने बूदोबाश के कव्वाम, उसकी कुदरत रखने वाले, उसको उठाने वाले, उसका बंदोबस्त करने वाले हैं। और फिर अल्लाह ने अपना दूसरा आईना दिखाया जो है खुदा की जमाली सिफात, जो रहमान है, जो रहीम है, जो हन्नान है, जो मन्नान है, जो सत्तारुल उयूब है, जो गफ्फार है, जो तवाब है, जो रहम करने वाला है, मेहरबान है, ख़ताओं को माफ़ कर देने वाला है, उयूब को छुपा देने वाला है, जो तौबा करने वाले को वेलकम करने वाला है। और उस खुदा की ये सिफत उसकी जलाली सिफत पर हावी है, यामन सबकत रहमतहु गज़बा, जिसकी रहमत उसके गज़ब के ऊपर आई हुई है। लिहाजा खुदा के अंदर जलाली सिफत भी है, जमाली सिफत भी है। जलाली सिफत मैंने बयान की, जमाली सिफत हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि उसका रहमान और रहीम और उसका सत्तारुल उयूब होना हमारे लिए कितना वो है। और उसने जब अपनी जमाली सिफत का मजहर किसी को बनाना चाहा तो उसने औरत को पैदा किया, उसके अंदर उसने मर्द को जलाली सिफात अता की और औरत को जमाली सिफात अता की। और जब औरत को जमाली सिफात अता की तो उसको जमाली जिम्मेदारियां भी दी, जो माँ बनना है, जो मुरब्बी बनना है, जो अंबिया का काम है, जो उसने अपने नबियों के जरिए करवाया है। अब अगर यहाँ थोड़ी देर ठहर कर हम इस हकीकत को मान लें, मर्द कवाम है और औरत जो है वो खुदा की जमाली सिफात से नज़दीक है, वो माँ है, वो मेहरबान है, वो तरबियत करने वाली है, वो बहुत सारी ख़ताओं से औलाद के दरगुजर कर लेती है, तो आप ख़ुद मुझे बताइए कि जब हम खुदा की दरगाह में हाजिर होते हैं खुदा का जलाल तकर्रुब का बाइस बनता है या खुदा का जमाल हमें उसके ज़्यादा नज़दीक ले जाता है? जमाल इलाही। खुशनसीब हैं आप कि अल्लाह ने आपको अपने जमाल का मजहर बनाया है, अपने जमाली औसाफ आपके अंदर डाले हैं। एक खातून की सिफत, सिरिश्त, ज़ात, फितरत ऐसी रखी है कि वो मोहब्बत करने वाली है। जिस नाम से आप उस अल्लाह को बार बार याद करते हैं, जिस अल्लाह का नाम लेते हैं और कुरान में 114 दफ़ा कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब उसने उस रहमान और रहीम का किसी और को अक्स देना चाहा तो औरत को दिया है, एक खातून को दिया है। आपके दिल में वो अल्लाह ने जमाली सिफत डाली है। और इस्लाम का यही इम्तियाज़ है, जो दूसरे अदियान से इस्लाम मुख्तलिफ हो गया इसी बुनियाद पर मुख्तलिफ हुआ कि इस्लाम ने जो रुख औरत को दिया है वो किसी दूसरे दीन, किसी दूसरे मजहब, किसी दूसरे मसलक ने नहीं दिया। मिसाल के तौर पर अगर मैं आपके सामने एक हकीकत रखूँ कि खुदा जब जमाल के को प्रोटेक्ट करना चाहता है तो उसके लिए जलाल का इस्तेमाल करता है। जमाल की प्रोटेक्शन के लिए उसने जलाल को रखा। किस तरह? रसूल अल्लाह खुतबा दे रहे थे, किसी ने नबी से सवाल किया और कहा या नबी अल्लाह सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? आपने फरमाया शिर्क। हम सब जानते हैं सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। जब रसूल अल्लाह ने फरमाया कि सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है तो पूछने वाले ने बड़ा दिलचस्प सवाल किया, कहा या रसूल अल्लाह दूसरे नंबर का गुनाह कौन सा है शिर्क के बाद?
आप जानते हैं रसूल अल्लाह ने क्या जवाब दिया, फरमाया औरत पर जुल्म करना दूसरा बड़ा गुनाह है। अल मरअतु करैहाना लैसतिल कहरमाना, औरत फूल की मानंद है, ये तुम्हारा जुल्म सहने के लिए नहीं आई, इसको फूल की तरह रखो, इसकी प्रोटेक्शन करो। अल्लाह ने तुम्हें ये जो ताकत और कुदरत और कवाम बनाया है इसलिए बनाया है कि तुम उस औरत की हिफाजत करो। लिहाजा दूसरा बड़ा जुल्म यह है कि एक औरत के ऊपर, दूसरा बड़ा गुनाह यह है कि एक औरत के ऊपर गुनाह किया जाए। और इसीलिए इस्लाम ने जो मकाम एक औरत को दिया है वो कोई दूसरा ना दे सका। आप देखते चलिए, मेरे नबी ने फरमाया अख्तरुल खैर फिन्निसा, सबसे ज़्यादा खैर कसरत के साथ जो खैर है वो औरतों के अंदर है। फिर उसके बाद फरमाया कि जब अल्लाह चाहता है कि जज़ा दे तो मर्दों को कम देता है औरतों को ज़्यादा देता है। मर्द नाराज़ हुए, कहने लगे या नबी अल्लाह क्यों औरतों को जज़ा ज़्यादा मिलती है? आपने फरमाया वो रकीकुल कल्ब हैं, वो नर्म दिल हैं, वो दिल से अल्लाह को पुकारती हैं, जबकि जो मर्द होता है वो हिकमत नज़री के साथ यानी वो अक्ल और फहम के साथ पुकारता है और अल्लाह दिलों में बसता है, अल्लाह दिलों पर हुकूमत करता है। अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह। बस खुदा दिलों पर हुकूमत करता है और जो दिलों में अल्लाह को बसाती हैं वो ख्वातीन हैं। यही वजह है कि अल्लाह पहले खातून को बालिग कर देता है और मर्द को देर से बालिग करता है। ये कमाल है औरत का, ये फजीलत है खातून की कि अल्लाह उसके लिए अपना दर रहमत या अपना तकलीफ़ का दरवाज़ा पहले खोलता है। तकलीफ़ से मेरी मुराद उर्दू वाली तकलीफ़ नहीं, अरबी वाली तकलीफ़, तकलीफ़ से मुराद है वाजिबात का अदा करना। लिहाजा तकलीफ का दरवाजा खुदा पहले औरत के लिए खोलता है, उसे वाजिब करने के लिए पहले बुलाता है और मर्द को देर से बुलाता है। ये फजीलत कैसे हो सकती है कि एक औरत को अगर अल्लाह ने जल्दी बुलाया है अपने दरवाजा रहमत पर, इसमें फजीलत क्या है? क्योंकि हम अक्सर माएं ये कहती हैं 9 साल की बच्ची रोजा रखे, क्या इसके लिए ये प्यास और भूख बर्दाश्त करना ज्यादा तकलीफ दे नहीं है? तो मेरी एक बात, एक गुजारिश, आप खुद इसका मुझे जवाब दीजिए और मुझे बताइए, आपका 11 साल का एक बेटा है और 11 ही साल की एक बेटी है, 11 साल की बेटी आपको पानी पिलाती है, मेरे नबी ने क्या हुक्म दिया? माँ बाप अगर पानी मांगे तो पहले माँ को दो, ये फजीलत आपकी। अब जब पानी दे दिया, जब पानी दे दिया तो उसके बाद बेटे ने भी दिया, बेटी ने भी दिया। आप किसी भी मुफ्ती से, किसी भी मुहद्दिस से, किसी भी फकीह से, किसी भी मर्जा से जाकर पूछिए, बेटी ने जो पानी पिलाया है उसका उसे सवाब मिला या नहीं मिला? वो आपको एक लंबी लिस्ट दे देंगे, माँ बाप की खिदमत का इतना सवाब है, पानी पिलाने का इतना सवाब है, जन्नत वाजिब हो जाती है और बहुत सारी बातें। और जब आप यही सवाल बेटे के बारे में पूछेंगे कि वो 11 साल का है और उसने मुझे पानी पिलाया है, क्या उसको सवाब मिला है या नहीं, हर शख्स खामोश हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो बालिग नहीं है, अभी उसके ऊपर तकलीफ नहीं है, अभी वो मुकल्लफ नहीं हुआ, अभी उस पर वाजिब नहीं हुआ। मतलब क्या है? उसकी जजा और सजा के लिए उसकी फाइल ही नहीं खुली। हो सकता है उसको सवाब मिला हो, ये एक अलग डिबेट, हो सकता है उसको ना मिला हो। अब आप ये सवाल मर्दों को करना चाहिए कि लड़की कितनी जल्दी जन्नत का दरवाज़ा अपने लिए खोल देती है, उसके लिए कस्ब फैज़ का रास्ता कितना खुदा ने कुशादा बर वक्त सरी तर रखा है, और मर्द इंतज़ार करे या आसान अल्फाज में कहूँ इतना महरूम रहे, यहाँ तक कि जब एक बच्ची 9 साल से 15 साल की उम्र में होती है उसका नामा अमाल कहाँ से कहाँ चला जाता है, वो आखिरत में अल्लाह के नज़दीक कितनी रिच हो जाती है, कितनी खुदा के करीब हो जाती है। जबकि एक मर्द के बाब रहमत के लिए कहें तो अभी वो ताज़ा है, नया है, गरीब है, ना आशना है, उसके लिए ये रास्ता नया है। खुदा ने ये लुत्फ़ करम हमारे ऊपर रखा है, ये उसकी रहमत की निशानी है, ये फजीलत की अलामत है। हाँ, यहाँ ठहर कर ये बात ज़रूर, एक सवाल उठता है कि औरत महीने के चंद दिन जो अल्लाह की रहमत से दूर रहती है तो ये खुदा के लुत्फ़ से दूरी हुई, जब खुदा के लुत्फ़ से वो दूर है तो यकीनी बात है वो थोड़ा कम कर रही है, उसकी इबादतों में कमी आ गई है, वो जज़ा के सिलसिले में वैसी नहीं पहुंच रही जैसे एक मर्द
पूरा साल या पूरा महीना बगैर किसी ब्रेक के एकदम से आगे चला जाता है। तो ये एहसास कभी ना पैदा कीजिए कि अगर आप महीने के कुछ अय्याम में अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे तो आप अल्लाह के फैज़ से दूर हैं। आप इबादत क्यों नहीं कर रहे? ये नहीं किस लिए है? ये भी अल्लाह का हुक्म है, ये भी उसकी इताअत है, ये भी उसकी जानिब से अम्र आया है कि इन दिनों इबादत ना की जाए। वो हुक्म अम्र बिल मारूफ, वो मारूफ करने के लिए कहता है करते हैं, नहीं अनिल मुनकर, वो बुरा करने से रोकता है रुक जाते हैं। तो आपका उन दिनों इबादत ना करना भी इबादत है, क्योंकि वो इताअतन हुआ है, वो ताअतन है, वो हुक्म इलाही है, वो अहकाम शरई है, वो तकलीफ़ का हिस्सा है, वो आपकी बलूगत का पार्ट है। अगर आप वो करेंगे तो आप अब्द खुदा, खुदा की इताअत करने वाले कहलाएंगे। लिहाजा वो आपको अल्लाह की रहमत से दूर नहीं कर रहा, वो ठहर जाना नहीं करना भी इताअत परवरदिगार है, उसकी बंदगी की अलामत है। लिहाजा हम उन अय्याम को ये नहीं कह सकते कि वो अल्लाह से दूरी के दिन हैं, वो भी अल्लाह की इताअत में रुक जाना है। जैसे अबुल फजल अब्बास मैदान करबला में ठहर गए थे, आपसे ये कहा गया कि आप जंग ना करें तो उन्होंने नहीं की, ये उनकी इताअत थी। इसी तरह जब औरत से कहा जाता है कि वो इबादत ना करे तो ये उसकी इताअत है, ये उसकी बंदगी है। लिहाजा जितना राह खुदा के करीब जाए इंसान अल्लाह की जमाली सिफात में, हर जगह खुदा औरत को सफ़े अव्वल में देखता है और फिर उसके बाद दीन इलाही का वो सिलसिला आता है। अल्लाह ने आदम को भेजा, आदम अपना मकसद बग़ैर हवा के पूरा ना कर सके। फिर परवरदिगार आलम ने दूसरी जो कौम भेजी जिसने राह इलाही में चलने में सबसे ज़्यादा दुश्वारी की, हम सब जानते हैं कौम है फिरौन थी, बनी इसराइल। बनी इसराइल तक अल्लाह कभी भी फिरौन के घर में मूसा को ना पाल सकता अगर आसिया ना होती, उम्मे कुलसूम ख्वार मूसा ना होती और मादर मूसा ना होती। ये वो तीन जुरअतमंद ख्वातीन हैं जो कसर फिरौन में फिरौन से महाज करती रहीं और इनके बग़ैर कभी भी पैगाम हज़रत मूसा ना पहुंचता। और फिर अगर हम अपने दीन अपने रिलिजन की बात करें, हम सब जानते हैं आज हमारे पास ये जो ताकत है कि आप सब इस मजलिस में बैठे हैं और एक खातून आपसे बात कर रही है, उस खातून को और आपको ये कॉन्फिडेंस है, ये एतमाद है कि हम अपने लिए हक खुद बयान भी कर सकते हैं, सुन भी सकते हैं। जानते हैं कि ये पूरा सिलसिला, ये एतमाद दुनिया की किसी दूसरी कम्युनिटी के पास नहीं जो आपके पास है। किसी दूसरे मजहब व मसलक में औरत को ये एतमाद नहीं दिया गया कि वो मिंबरे रसूल पर बैठे, वो मिंबरे रसूल पर बैठे और कलाम रसूल कहे, क़ुरान इलाही को बयान करे और अहले बैत की मिसालें दें। बाकी तमाम अदियान व मसालिक यहाँ सहम कर बैठ जाते हैं, इसना अशरी पूरे एतमाद के साथ उठते हैं। आप जानते हैं आपको यह एतमाद कितनी सदियों की जहमत के बाद मिला? जब रसूल अल्लाह ने ऐलान नबूवत किया तो रसूल अल्लाह ने क्या फरमाया, मेरा पैगाम कभी भी लोगों तक ना पहुँचता अगर तलवार अली इब्ने अबी तालिब और माले जनाब खतीजतुल कुबरा ना होता। एक जानब अली की तलवार को जलाल को रखा, दूसरी जानब जमाल जनाब खतीजतुल कुबरा को रखा। अगर ये दो चीज़ें ना होती कभी भी मेरा पैगाम लोगों तक ना पहुंचता। और क्या सिर्फ माले खतीजा था? बात यह है कि ये एतमाद इस मिंबर पर बैठकर कलाम करने का मुझ में और आपका बैठने में कहाँ से आया? जब रसूल अल्लाह को ज़दोकोब किया गया, मारा पीटा गया, शहर से बाहर निकाल दिया गया, लोग आए और खदीजा से कहते, जानते हो तुम्हारे शौहर को शहर से निकाल दिया गया है, वो लहू लहान है और नौज़ुबिल्लाह अनकरीब उनकी जान जाने वाली है। जनाब खदीजा रसूल अल्लाह को अपने हमराह लेकर शहर मक्का में आई। अपने घर की जानिब जब आप चलती हुई आ रही थीं तो दोबारा दीवाने लोग आए और आपकी जानिब पत्थर मारने लगे। जनाब खदीजा ये उस ज़माने की खातून थी जहां आप सब जानते हैं औरत की वक़्त क्या थी, ऊँट पर कुर्बान हो जाती थी 100 औरतें। एक सुर्ख ऊँट की कीमत क्या थी? 100 औरतें बतौर कनीज। सुर्ख ऊँट अच्छी नस्ल का ऊँट होता था। उस ज़माने में जनाब खदीजा एक मर्द को लेकर आई जिसकी जान खतरे में है।
अपने हमराह खड़ा किया। अपने घर के सामने एक चट्टान थी जिस पर खड़ी हुई और जनाब खतीजा ने तारीख आलम में पहली दफ़ा कुरैश मक्का को दिखाया कि एक मर्द के दिफा के लिए औरत बोलती है, और पहली दफ़ा आपने खुतबा दिया। आप उस चट्टान पर खड़ी हुई और आपने फरमाया, ए लोगों, तुम्हारी हया कहाँ चली गई? इसी दरवाजे पर तुम कतार बनाकर खड़े होते थे और मुझसे कर्ज मांगते थे और मैं बेनियाजी से तुम्हें देती थी। आज तुम अरबों की हया खत्म हो गई, तुम उसी दरवाजे पर हाथ पे पत्थर लेकर आ गए हो। ये वो मौका था जहां अबू जहल और अबू लहब जैसों ने देखा, खदीजा को इतनी ताकत मोहम्मद ने कैसे दी कि आज ये हमारी आंखों में आंखें डालकर बात करती है। और जनाब खदीजा की हैबत, वक़ार, कलाम के अंदर लहजा और आपका सुखन, फसाहत और बलागत, और मैं यूं कहूँ एतमाद ऐसा था कि सब बिफर गए, कोई मोहम्मद को कुछ ना कह सका। सब जान गए अब खदीजा सिर्फ मालदार नहीं है, अब इसकी ताकत सिर्फ दौलत नहीं है, अब खदीजा के पास नाज करने के लिए मोहम्मद है, इस्लाम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। और इसका एतमाद अब वो माल और दौलत की बुनियाद पर नहीं। लिहाजा औरत पहली दफ़ा सामने ताकतवर होकर आई, कुरैश मक्का जान गए कि अब ये वो औरत नहीं रही। और दूसरा मकाम उस वक्त आया जब रसूल अल्लाह की आंखें बंद हुई और लोग रसूल की आखिरी निशानी के दरवाजे पर आए, जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा। तब मेरी बीबी ने क्या औरत का मकाम हमारे ऊपर वाज़ेह किया। अपने घर से चली तो हज़रत आयशा कहती हैं, ऐसा लगता था जैसे रसूल चल रहे हैं, ऐसा लगता था जैसे नबी जा रहे हैं। यहाँ तक इस बारीकी को भी बयान किया और कहा कि आपकी अबा ज़मीन पर वैसे ही रींग रही थी, घिसट रही थी, जैसे रसूल अल्लाह जलाल में अपने घर से निकलते थे। आप दरबार में गईं, जो कुछ दिन पहले तक मस्जिद था जहाँ पर रसूल बैठते थे, रसूल मिंबर पर होते थे, वहाँ मसनद रख दी गई थी। और जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा ने जाकर जो कलाम किया, आपको कभी वक्त मिले आप उनका खुतबा पढ़िए, रीड अगर आप सिर्फ सरसली सा भी करेंगे 20 मिनट से ज़्यादा आपका वक्त नहीं लगेगा। आपने उस खुतबे में लोगों को क्या कहकर मुखातिब किया? फरमाया, ए पत्ते खाने वालों, ए जौहड़, एक जौहड़ पानी के पीछे एक दूसरे के खून के प्यासे लोगों, अपनी औरतों की इज्जत हुरमत ना जानने वालों, तहजीब से आरी तुम्हें तमीज मेरे बाप ने सिखाई थी, तुम्हें हलाल और हराम मेरे बाबा ने तालीम दिया था, तुम्हें बंदगी करना उन्होंने सिखाया था, तुम तहजीब से दूर थे और तुम्हें इंसानियत उन्होंने तालीम दी थी। आज क्या हो गया कि तुम्हारे अंदर से वो सारी चीजें, मेरे बाबा की आंखें बंद होते ही रुखसत हो गई, तुम्हें अंसार बनाया, तुम्हें मुहाजिर बनाया, एक दूसरे का भाई बनाया, तुम लोगों को इसार और कुर्बानी देना सिखाया, और आज तुमने उन सारी बातों को पसे पुश डाल दिया है और तुम ये कहते हो कि तुम मेरे दरवाजे पर आकर मुझसे मेरे हक का सवाल करोगे। ये वो लम्हा था जहां पर उस मसनद पर बैठे हुए लोग ये समझ गए थे कि गरचे पूरे शहर में तन्हा कर दी गई हो, लेकिन इसको पता है हक बयान किया जाता है बातिल के दरबार में खड़े होकर। बारे दिगर नारे सलावात अल्लाह बारे दिगर नारे सलावात अल्लाह बरह ताजील ज़हूर इमाम ज़माना सलावात बारे दिगर नारे सलावात बस उस वक्त मुसलमान भी ये जान गए कि जो फ़ातिमतुज़्ज़हरा तन्हा कर दी गई है उसके पास हक़ की मारिफत, हक को पहचानना ऐसी ताकत है
کہ وہ مردوں کے درمیان اکیلی بھی ہو تو وہ کلام کرنا جانتی ہے، وہ حق مانگنا جانتی ہے، وہ حق پہچانوانا جانتی ہے۔ اور یہ سلسلہ دربار مدینہ تک نہ رہا بلکہ مدینہ کے بعد اس وقت چلا جب سرزمین کربلا میں میرے مولا سید الشہداء اپنے 72 افراد کو لے کر خاموش ہو گئے۔ تاریخ گواہ ہے، قافلہ چلا کربلا سے کوفہ، کوفہ میں نہ امام زین العابدین نے خطبہ دیا نہ جناب زینب کبریٰ نے خطبہ دیا، خاموش رہے۔ جناب ام کلثوم نے دیا، زینب کبریٰ نے دیا، فاطمہ کبریٰ نے دیا، اس کے علاوہ کسی نے خطبہ نہ دیا۔ شام کے بعد مختلف مقامات سے گزرتے رہے، کوفے کے بعد مختلف مقامات سے گزرتے رہے، جب شام پہنچے اور شام میں ایک محفل کا انعقاد کیا گیا اور اس محفل کا نام جشن دیا گیا۔ جشن اس بات پر تھا کہ وہ دکھائے، خلیفہ اس وقت کا یزید اس بات کو سب کے سامنے روشن کرے کہ دیکھو میں نے کس کو شکست دی ہے۔ اور پھر دوسرا جو اس کا ایجنڈا، ایک تو اپنی فتح کو دکھانا تھا اور دوسری بات یہ تھی کہ جو شکست کھا گئے ہیں، جو میرے سامنے آتے ہیں، وہ کتنے غریب اور لاچار ہو جاتے ہیں، کتنا انہیں میں بے بس کر دیتا ہوں۔ اسی بنیاد پر اس نے اس کو جشن کہا تھا کہ یہ میری طاقت کا بھی مظاہرہ ہے اور جو میرا دشمن ہے اس کی کمزوری بھی دکھانی ہے۔ یہ دو چیزیں وہ دکھانا چاہتا تھا، نہ اس کو دین سے کوئی لینا دینا تھا اور نہ ہی اس کا ایمان سے کوئی تعلق تھا۔ اور یہ کیسا بادشاہ تھا، لازمی ہے ابھی بھی اگر آپ جائیں شام میں اور اس کا دربار دیکھیں تو اس دربار کو دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ وہ کوئی معمولی بادشاہ نہیں تھا۔ اس وقت تاریخ عالم میں چند اگر سب سے زیادہ طاقتور بادشاہوں کا نام آپ گوگل بھی کریں تو آپ کو ان میں یزید کا نام ملتا ہے۔ جو چند طاقتور بادشاہ گزرے ہیں، 3 کانٹیننٹس کے اوپر اس کی حکومت تھی۔ اور یہی نشہ تھا جس بنیاد پر وہ بہت مغرور تھا کہ میرے جیسا اس وقت، اور حقیقتاً اس زمانے میں 61 ہجری میں جو طاقت یزید کے پاس تھی وہ کسی کے پاس نہ تھی، اور اس سے ٹکرانے کے لیے بہت سارے لوگ بارہا سوچتے تھے، خیال کرتے تھے کہ آیا ہم یزید کا مقابلہ کر سکیں گے یا نہ کر سکیں گے۔ اور دوسری چیز اس کی طاقت کی یہ بھی تھی کہ وہ صرف مسلمان ملکوں کے اوپر اس نے اسلام کو اجرا نہیں کیا تھا، اس نے بہت سارے عیسائیوں اور نصرانیوں اور یہودیوں کو بھی اپنے زیر لے آیا تھا اور ان کی طاقت کو بھی استعمال کرتا۔ آپ نے اسی لیے تاریخ کربلا میں یہ سن رکھا ہوگا کہ کوفے والوں کو یہ بتایا گیا تھا کہ شام سے عیسائیوں کا لشکر آ رہا ہے حسین سے لڑنے کے لیے، جو حسین پر ایمان ہی نہیں رکھتے، دیکھو جو حسین کا ساتھ دے گا ان کے ساتھ وہ عیسائی کیا کریں گے۔ یعنی مسلمان اور مسلمان مد مقابل نہیں، یہ یزید کی طاقت تھی جو اس وقت ہر جگہ اس کا چرچا تھا۔ ایسا بادشاہ تھا اور اپنی فتح کا جشن منا رہا تھا، اور بیبیوں کو جتنا زیادہ، اہل حرم کو جتنا کمزور کیا جا سکتا تھا کمزور کر کے پیش کیا گیا۔ اور اس کمزوری کا مشاہدہ اس وقت بیبیوں نے اپنی نظر پاک سے بھی کیا۔ آپ نے بارہا سن رکھا ہے، زنجیر میں جکڑا ہوا تھا، توق و سلاسل میں باندھا ہوا تھا۔ اور وہ راستہ آج بھی اگر آپ شام جائیں اور اس راستے کو آپ آرام سے بھی طے کریں تو 12 سے 15 منٹ لگتے ہیں، 12 سے 15 منٹ کا راستہ۔ تاریخ دانوں نے لکھا ہے اور کہا ہے فجر سے شروع ہوا، مغرب پر ختم ہوا۔ اس حد تک اس نے بے بس ظاہر کرنا چاہا کہ ان کا ایک قدم بھی، ایک حرکت بھی میری مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ میں بس اس سفر میں ایک بات بار بار سوچتی رہی، جب میں شام گئی، وہ راستہ طے کیا کہ سر کھلا ہوا تھا، بے بسی کا عالم تھا، اور جو دکانیں ہیں وہ کتنی نزدیک ہیں کہ بندہ اگر ذرا سا اپنا دامن پھیلائے تو دونوں دکانیں اس کی پہنچ میں آ جاتی۔ اللہ کو معلوم زینب کبریٰ نے اس حالت میں نماز کیسے پڑھی۔ میری جان قربان، جس کی نماز شب قضا نہ ہوتی ہو، اس نے اس راستے پر نماز کیسے انجام دی، یہ تبلیغ کیسے ہوئی، یہ ہم تک نہیں پہنچتی۔ لیکن ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو سوچیں کہ جس کو ایسا بے بس کر دیا گیا اور بالآخرہ جناب زینب کبریٰ اس ملعون کے سامنے لا کر کھڑی کر دی گئیں۔ روایت کہتی ہے کہ پہلی دفعہ زینب نے دربار میں سر حسین کو دیکھا۔ جب بی بی نے پہلی دفعہ سر حسین کو دیکھا، یہ خدیجہ کی نواسی ہے، فاطمہ کی بیٹی ہے،
वो खदीजा जो मक्के के कुरैश वालों से, काफिरों से, मुशरिकों से दू बदू होकर बात करती थी, वो फातिमा जो वक्त के खलीफा के सामने बरमला कलाम करती थी, जब जनाबे ज़ैनब कुबरा ने पहली नज़र सरे अथहरे सैयद शहदा को देखा तो आपने फरमाया ये सैयदा शबाब अहल जन्ना का सर है, ये जन्नत के सरदार का सर है। जितने भी लोग थे वो जान गए कि ये किसी बागी का नहीं, किसी काफिर का नहीं, किसी खारिजी का नहीं, जन्नत के सरदार किसी मुसलमान का सर है। लिहाजा जब सैयद शहदा का तआरुफ दिया तो उसके बाद तारीख कहती है कि यजीद इब्ने मुआविया ने कहकहा लगाया, हंसने लगा, कहने लगा कि एक शिकस्त खोर्दा का, एक हारे हुए का इसके सिवा और क्या हो सकता है कि वो अपनी बढ़ाई को बयान करे। मेरी बीबी ने उस वक्त गर्चे ना मिंबर मुयस्सर था, ना उस वक्त सामईन ज़ैनब कुबरा को सुनने आए थे और ना ही कोई उन्हें वहाँ इजाज़त देता। याद रखिए उस वक्त चारों जानिब से हालात ऐसे थे कि कोई ज़ैनब के एक कलाम को नहीं सुनना चाहता था। उस वक्त बीबी ने कुरान की वो आयत पढ़ी जिससे सब खामोश हो गए, फरमाया वला तहसबन लदीना कफरू इन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअनफुसिहिम इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादू इस्मा। ए कुफ्र करने वालों जान लो अगर तुम्हें ढील दी गई है, अगर तुम्हें मोहलत दी गई है तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। कुरान की आयत है, अल्लाह ने तुम्हें मोहलत इसलिए दी है ताकि तुम्हारा गुनाह और ज़्यादा हो जाए, ताकि तुम अजाब उठाने वाले बन जाओ, ताकि तुम्हारे ऊपर बारे गुनाह बढ़ता चला जाए। और उसके बाद उसने कहा कि ए अली की बेटी मुझे बता तेरे साथ तेरे अल्लाह ने क्या किया। मेरी बीबी ने, आपने अक्सर ये जुमला सुना, आपने जवाब दिया मा रअयतु इल्ला जमीला, मैंने सिवाय हुस्न खूबी के कुछ ना देखा। आपने वाक़े करबला को एक खूबसूरत तजुर्बे के तौर पर बयान किया। आपने बताया मैंने जो करबला में देखा उसमें शहादत है और करामत है, ना शहादत में हमारे लिए जिल्लत और रसवाई है, ना करामत में हमारे लिए कोई ऐब है या हमारा सर झुक जाए। फरमाया मा रअयतु इल्ला जमीला। और फिर उसके बाद ज़ैनब कुबरा ने क्या कहा, याद रखिए ये जुमले मुझे और आपको और हमारी औलादों को याद होने चाहिए। आपने फरमाया ए यजीद, आज मेरे ऊपर सबसे बड़ा जुल्म, करबला में जुल्म नहीं हुआ, मेरे ऊपर सबसे बड़ा जुल्म यह हुआ है कि मुझ जैसे को तुझ जैसे से बात करनी पड़ रही है। और फिर उसके बाद फरमाया यजीद कर ले सासायक नासिब वजहक वह किद कैदक, ए यजीद तू अपनी तमाम कोशिशों को कर ले, ना सिर्फ वजहक अपनी ताकत लगा दे, वह सासायक और जो तुझसे बन पड़ता है कर ले, ला तमहू जिक्रना तू हमारे जिक्र को नहीं मिटा सकेगा, वला तुमित वहयना तू हमारी वही को नहीं ख़त्म कर सकेगा, वला तुरहस आरना और ना ही तू हमारे जैसा मकाम व मंजिलत पा सकेगा, तुम्हें हमारी जैसी मंजिलत दिलों दूसरों के दिलों में हमारी जैसी मोहब्बत भी नहीं मिलेगी, ना वही मिटेगी, ना हमारा जिक्र ख़त्म होगा और ना ही तुम्हें कोई मकाम व मंजिलत हमारी जैसी मिलेगी। फिर उसके बाद आपने फरमाया तू ये समझता है जो गुनाह तूने किया है इसका दाग मिट जाएगा। दरबार यजीद में खड़ी होकर ज़ैनब कुबरा ने तीन बातें यजीद से कही जो मैं बयान कर चुकी हूँ, उसके अलावा जो याद रखिए, बीबी ने फरमाया, सवाल किया, कहा मुझे बता जो तेरे दामन पर दाग है ये मिट जाएगा, ला वल्लाह ये कभी नहीं मिटेगा, तेरे आसपास जो लोग हैं ये हमेशा तेरे साथ रहेंगे, ला वल्लाह ये तेरे साथ नहीं रहेंगे, और तेरी जो ये हुकूमत है ये बाकी रहेगी, ऐसी ही रहेगी, तेरी हुकूमत को ताकत को पायदार मिलेगा, ला वल्लाह हरगिज़ नहीं मिलेगा। आपने फिर उसके बाद कहा याद रख तेरी ये तीनों चीज़ें, तेरी हुकूमत, तेरे साथी और तेरा ये जुल्म उस वक्त तक बाकी रहेगा जब तक मुनादी निदा नहीं देता, अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन, अल्लाह की लानत है जुल्म करने वालों के ऊपर।
یہ وہ مقام تھا جہاں پر یزید جان گیا کہ اسلام نے عورت کو کتنی طاقت دے دی ہے. یہ اکیلی ہو، یہ اسیر ہو، یہ بندھی ہوئی ہو، یہ مرد کھو کر آئی ہو، اس نے تانے سہے ہوں، اس نے بدماشوں کا سامنا کیا ہو، لوگوں نے اس کے اوپر پتھر برسائے ہوں، پردہ دار ہو، اس کی پردہ دری ہو گئی ہو، لیکن وہ حق کو پہچانتی ہے اور حق کو بیان کرتی ہے. یہ زینب کبریٰ ہے جس نے دربار یزید میں کھڑے ہو کر رسول کا پیغام جب لوگوں تک پہنچایا تو یقین جانیے وہ مقام تھا جہاں یزید کے گھر سے ہندہ بھی کھڑی ہوئی اور زینبی بن گئی، فاطمی بن گئی، خدیجت الکبریٰ کی مانند بنی. اور یہ جناب زینب کبریٰ کا خطبہ تھا کہ آج مجھ جیسوں کو اور بہت سارے صاحبان علم کو اللہ نے یہ طاقت دی کہ منبر رسول پر عورت آ کر بیٹھ جائے اور وہ کلام کرے جو فاطمۃ الزہرا نے کیا، جو رسول اللہ نے کیا، جو سیدت النساء نے کیا، جو زینب کبریٰ نے کیا، اور تا قیام قیامت. یہ دین ہے عزاداری زینب کے اس خطبے کی، جہاں باطل آئے گا وہاں آپ کا حق کو جان لینا صاحب جمال ہوتے ہوئے آپ کو جلالی بنا دے گا. وہ دل جو آزردہ تھا، جس کے اوپر داغ حسین کی جدائی کا تھا، تاریخ گواہ ہے جناب زینب کبریٰ کے لیے روح عرض پر زمین پر جو سب سے کٹھن چیز، سب سے مشکل چیز تھی، وہ سید الشہداء سیدہ شباب اہل الجنہ سے دور رہنا تھا. تبھی عقد کی شرط یہ رکھی کہ روزانہ چہرہ حسین کو دیکھ سکوں. شرط قبول ہوئی، کوئی دن زینب نے ایسا نہ گزارا تھا. اللہ آپ کے بھائیوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے بھائیوں سے آپ کا تعلق بہترین رکھے. آپ ہر روز اپنے بھائی کی خیر کی خبر سنیں. صدقہ جناب زینب کبریٰ کا سب کے گھروں میں خیر رہے. کوئی دن زینب کا ایسا نہ گزرا تھا جب بی بی نے حسین کا چہرہ نہ دیکھا ہو. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جب اس زینب کے پاس اس کا عزیز ترین بھائی یہ آ کر کہے اب وقت وداع ہے، اب وداع کا وقت آ گیا، اب آخری سلام کا وقت آ گیا. تاریخ گواہ، جب تمام جانصار 72 جانیں لٹ گئیں، علی اصغر بھی کام آ گئے، تو میرے مولا خیمہ جناب زینب کبریٰ میں گئے. آپ نے فرمایا اے زینب کبریٰ، مجھے وہ کرتا دینا جو میری ماں نے آپ کے پاس امانتاً رکھوایا تھا. زینب کبریٰ عالمہ غیر معلمہ تھی، اسرار امامت جان گئیں. کرتا پیش کیا، کہا اے بھیا یہ امانت ہے جو میری ماں نے مجھے بستر شہادت پر دی تھی، یہ آپ کے حوالے کر دی. اب ذرا اپنی گردن سے امامے کا پٹکا تو ہٹانا. میرے مولا نے اپنی گردن سے امامے کا پٹکا ہٹایا، زینب آگے بڑھی، گلے کا بوسہ لیا. میرے مولا حیران ہوئے، کہنے لگے کہ اے زینب یہ آپ نے کیا کیا؟ جواب دیا، کہا کہ اماں کی وصیت پوری کی ہے. میری پہلو شکستہ ماں جب بستر شہادت پر تھی تو آپ نے مجھ سے کہا تھا اے میری بیٹی، جب میرا فرزند یہ کرتا لینے آئے تو جان لینا کہ اس وقت حسین اللہ پر قربان ہونے چلا ہے، اور جب اس کو کرتا دینا تو میری جانب سے اس کے گردن کا بوسہ لے لینا، کیونکہ وہ اس کے قتل مقتل ہے جہاں پر اس کے گردن پر چھری چلائی جائے. جب سید الشہداء نے یہ سنا تو فرمایا اے میری بہن، اپنے ہاتھوں سے ابا پردہ تو ہٹانا. بی بی نے پردہ ہٹایا، میرے مولا نے جناب زینب کبریٰ کے ہاتھوں کا بوسہ لیا. بی بی نے کہا کہ اے بھائی یہ بوسہ آپ نے کیوں لیا؟ فرمایا 19 رمضان تھی جب بابا کے سر اطہر پر فرق لگا تھا اور آپ کے بدن سے خون جاری تھا، وہ میرا بابا ہمیں صبر کی تلقین کر رہا تھا، اور تلقین کرتے کرتے میرے بابا نے کہا تھا اے حسن و حسین، میرے بعد ایسا بھی وقت آئے گا کہ میرے 18 جوان باقی نہ رہیں گے اور نرغۂ آدھا میں میری عصمت کی ماں جناب زینب کبریٰ تنہا ہوگی، اس کے ہاتھوں میں رسن بنے گی، جب وہ تمہیں ملے تو اسے
मेरी जानिब से उसके हाथों का बोसा ले लेना। अलगर्ज़ बहन और भाई ने अपने माँ बाप की तमाम वसीयतें पूरी की। मेरे मौला ने उस कुर्ते को और फाड़ा और बोसीदा किया और ज़्यादा उसको पारा पारा किया। अपने तन पर पहना, अपने तन पर ज़रा सजाई, सर पर अमामा बांधा, उसकी तहतुल हनक छोड़ दी जैसे मैयत की छोड़ी जाती है, मैयत को जैसे कफन पहनाते हैं। मेरे गरीब इमाम ने अपने आप को खुद ही अपने हाथों से कफन पहनाया और उसके बाद अपने हाथ में तलवार हमायल की। एक दफ़ा जुलजना पर सवार हुए, खैमों की जानिब रुख करके फरमाया, अलैकुन्न मिन्नी सलाम या ज़ैनब या उम्मे कुलसूम या उम्मे रुबाब या सुकैना, मेरी जानिब से तुम सब पर सलाम हो। ए ज़ैनब कुबरा, ए उम्मे कुलसूम, ए मेरी लाडली सकीना, ए मेरी ज़ौजा उम्मे रुबाब, तुम सब पर मेरा सलाम है। आखिर दिलों पर हाथ रख कर बचाइए। जिन खैमों में रहने वाली बीबियों को ये पता है कि अब हमारे पास जो आखिरी चलता हुआ मर्द था, जो हमारे पास सेहतमंद आखिरी मर्द था, वो भी जा रहा। मेरा रब जाने, खैमों में मौजूद बीबियां जाने कि उस आखिरी विदा का जवाब किस तरह से दिया। बस तारीख ने इतना लिखा है कि हुसैन चंद कदम चल सके हैं और उसके बाद जुलजना चला नहीं, उसके कदम रुक गए। जब जुलजना रुक गया तो मेरे मौला ने जुलजना के कानों में बस इतना कहा, ए मेरे दुलदुल, ये तुझे आखिरी जहमत है जो हम दे रहे हैं, इसके बाद तुझे कोई जहमत ना देंगे। जब मेरे मौला ने ये कहा, जुलजना ने निगाहें झुका ली, देखा कि कदमों में जनाबे सकीना लिपटी बैठी हैं। ऐ जुलजना, मैं जानती हूँ मेरा बाबा अल्लाह पर कुर्बान होने जा रहा है, मेरा बाप नहीं रुकेगा, मैं तुझसे इल्तिमास करती हूँ मेरे बाबा को ना ले जा। मेरे मौला जुलजना से उतरे, सकीना को अपने सीने से लगाया, अल्लाह से दुआ की, परवरदिगार मेरी इस लाडली को गहरी नींद दे दे। अल्लाह ने दुआ कबूल की, सकीना को बाप के सीने पर आखिरी दफा नींद आ गई। मेरे मौला ने रेत का तकिया बनाया, बच्ची को रेत पर सुलाया और एक जुमला कहा, ऐ मेरी लाडली, तुझे हमने यतीमी के हवाले किया, हुसैन से आखिरी विदा हो गया, सुए मक्तल मेरा मौला चला, तन्हा प्यासा लड़ता रहा, एक जानिब लो 9 लाख दरिंदे, दूसरी जानिब जन्नत का सरदार। मेरा रब जाने, मेरी माँ फातिमा ज़हरा जाने, मेरा मजलूम हुसैन जाने, ऐसा क्या हुआ कि खुद कत कुतिल हुसैन करबला की सदा बुलंद हुई, ज़ैनब तिलाए ज़ैनब या पराई, 70 कदम के फासले, 70 कदम के फासले से ज़ैनब ने देखा, सर तन से जुदा हुआ, सर नेज़े पर सवार हुआ। हाँ अहले अज़ा, आप अगर जानना चाहते हैं कि ज़ैनब के दिल पर क्या बीती उस सर को 9 के नैज़ा पर देखकर, 11 मुहर्रम करबला छोड़ना क्या था। यकीनन आप में से बहुत से लोगों ने करबला ज़ियारत की, आप जव्वार बने, हरम सैयद शहदा में गए, ना वो चेहरा देखा, ना सर तन से जुदा होना देखा, लेकिन मैं जानती हूँ जब आप करबला से निकले थे तो आपके दिल पर क्या कयामत टूटी थी। करबला छोड़ना कितना मुश्किल है, करबला को विदा कहना कितना दुश्वार है, हुसैन से ये कहना कि आप फिर मिलेंगे कितना सख्त है। तसव्वुर कीजिए 11 मुहर्रम जब ज़ैनब बेगोरो कफन लाशें छोड़कर करबला से निकल रही है, मुड़ मुड़ कर बंधे हाथों से ज़ैनब पीछे देखती थी, मुड़ मुड़ कर करबला को देखती थी और बीबी एक मरसिया पढ़ती थी, रात को सोने से पहले अपने बच्चों को बताना, ज़ैनब के लिए हुसैन को विदा करना क्या दुश्वार था। बीबी मुड़ मुड़ कर देखती और कहती, ए करबला, तू बहुत खुशनसीब है,
तेरे दामन में मेरा अली असगर सोता है। ऐ करबला, हो सके तो मेरे असगर के लिए कुछ नम हो जाना, जरा घीली हो जाना। ऐ करबला, तूने बड़ा ऊंचा बख्त पाया है, तेरे दामन में मेरा अब्बास सोता है। हो सके तो मेरे अब्बास के लिए तू नम हो जाना। फिर फरमाती है करबला, तू बड़ी खुश नसीब है, तेरे दामन में मेरा अली अकबर सोता है। मैंने अकबर पर कभी धूप ना पड़ने दी, हो सके तो अकबर पर छांव बन जाना। और फिर ज़ैनब ने कहा है करबला, मैं तुझ पर नाज करती हूँ, मैं तुझ पर रश करती हूँ, तेरे दामन में मेरा हुसैन सोता है। मेरे हुसैन की हड्डियां प्यासी, उसकी रगें प्यासी, उसके लब तिश्ना। मेरे हुसैन के लिए नम हो जाना, मेरे प्यासे को